ड्रीम है ये मेरा बॉम्बे ड्रीम समोएदा। मेरे कानों में था ईयरफोन और दिल में था एक ड्रीम। मेरी आंखें नहीं थी खुली जब तक कैसे आती नींद। तब असली नहीं थे जूते और फिटिंग नहीं थी जीन्स। अब कॉल्स आते वीकडे पे पूछे क्या है सीन। अब ब्राउन बॉयज की स्किन स्माइल करते ग्रीन। पैरों के नीचे कालीन और बोतल में है जिन। उसको लगता मैं नहीं खुश रहने वाला उसके बिन, पर बंदा जैसे चेंज हुआ मैं चेंज हो गए दिन।